हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में अपनी एक सीक्रेट रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आई होप ये आपको पसंद आएगी। तो इसके लिए पहले हम इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। पहला है हमारा बैगन का भरता, जो कि आंच पे भुना हुआ है। टमाटर, प्याज, ये सीक्रेट मसाला है, ये मैं आपको लास्ट में बताऊँगी क्या है इसमें। मटर, जीरा, मेथी, लहसुन, अदरक, गाजर, धनिया। तो ये हमारे इंग्रेडिएंट हो गए हैं। हमारी कढ़ाई एकदम गरम है, इसमें हमने ऑयल लिया है। अब हम इसमें मेथी और जीरा का तड़का डालेंगे। उसके बाद हम इसमें अदरक ऐड करेंगे, साथ ही में लहसुन, हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इसलिए अच्छे से। और जो हमारी गैस है उसे हम हाई फ्लेम पे ही रखेंगे। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और विंटर्स में तो इसका कुछ ज़्यादा ही मज़ा आता है खाने में। तो अब हम इसको प्याज को भी सॉफ्ट होने तक ही रखेंगे, फ्राई करेंगे। इसे हम तेज आंच पे ही पकाते रहेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं प्याज हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर और इसी के साथ में हम इसमें मटर भी ऐड करेंगे ताकि वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। और जो हमने थोड़ी सी कैरेट जो है वो हम बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा वेजी ऐड करना होता है इसलिए ऐड कर देते हैं। हम ऐड करेंगे और इस चीज़ में हम इसे टमाटर को पकने गलने तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे। टमाटर जब सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इसमें हमारा सीक्रेट मसाला ऐड करेंगे। अब हमारा ये सीक्रेट स्पाइस है क्या, ये है। तो इसमें नमक, लाल मिर्च, गरम मसाला, हल्दी, ये सब मिक्स किया हुआ है और चाट मसाला, ये सब मिला के एक ये सीक्रेट मसाला बनता है जो इस रेसिपी को और टेस्टी बनाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें हमारा स्पाइस ऐड करेंगे, हमारा मसाला, सीक्रेट मसाला। इसमें नमक है तो इसकी वजह से टमाटर और अच्छे से गल जाएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। देखिए ये सॉफ्ट हो रहा है। अब हम इसमें हमारा बैगन भरता ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करिए और अब थोड़ी सी इसकी फ्लेम को हम लो करके इसे 4 से 5 मिनट के लिए ढक देंगे, कवर करके पकाएंगे। ढकने के बाद इसका देखिए कलर कितना अच्छा आया हुआ है। अब हम इसमें धनिए से गार्निश करेंगे। धनिया से बहुत ज़्यादा, जितना ज़्यादा धनिया डालेंगे, मतलब आपको पसंद है अगर तो आप खूब डालिए, अच्छा लगेगा। और इसको बस अभी
सर्व करने के लिए तैयार है। और इसे आप पराठे के साथ में, रोटी के साथ में, किसी के साथ भी आप आराम से खाइए। बहुत टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा लगता है। तैयार है। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड इसे ट्राई ज़रूर करिएगा।